देखो ये है आपके बच्चों के लिए 3 सबसे कमाल का गैजेट। सबसे पहले तो आप मुस्लिम हो तो वीडियो को लाइक कर दो, लेकिन अगर आप हिंदू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नंबर 1 देखो ये है स्मार्ट बेड, और इसकी खास बात यह है कि ये आपके बच्चे को हमेशा झूला झूलाता रहेगा। तो इसीलिए अगर आप इस बेड पे अपने बच्चे को सुलाते हो तो रोएगा नहीं और झूला झूलते झूलते सो जाएगा। नंबर 2 देखो ये है शूज बेड। यह एक प्रकार का बेड है जो कि एकदम जूते के आकार का है। इसमें आपके बच्चे बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे। नंबर 3 देखो ये ऐसा स्वेटर है जो कि ठंडियों में बहुत ही ज्यादा काम आएगा और ये बच्चों को पहनाना काफी ज्यादा इजी है।